राजस्थान में सीकर, भरतपुर, बांसवाड़ा और जयपुर समेत कई जिलों में दूषित कफ सिरप से बच्चों की मौतों ने स्वास्थ्य विभाग की गंभीर खामियों को उजागर कर दिया। अब तक कम से कम 2 मासूमों की जान जा चुकी है और कई की हालत बिगड़ी हुई है। सिरप पीने के बाद उल्टी, दस्त, सांस लेने में तकलीफ और किडनी फेलियर जैसे लक्षण सामने आए। अभिभावकों का कहना है कि ये दवा सरकारी डॉक्टरों की सलाह पर दी गई थी। घटनाओं के बाद राजस्थान मेडिकल सर्विसेज कॉरपोरेशन लिमिटेड ने सिरप के 19 बैचों पर रोक लगा दी। ड्रग कंट्रोलर ने उपयोग और वितरण पर तुरंत प्रतिबंध लगाया। स्वास्थ्य विभाग ने अभिभावकों और डॉक्टरों को सतर्क रहने की सलाह दी। 3 सदस्यीय जांच समिति गठित कर दी गई, जबकि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी मामले की निगरानी शुरू कर दी है। इस विवाद के बीच चिकित्सा और स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह हिमसा ने अमर उजाला से विशेष बातचीत में सरकार का पक्ष रखा। उन्होंने साफ कहा कि जिन बच्चों की हालत बिगड़ी या जिनकी मौत हुई, उनकी माताओं ने दवा कहीं से खरीद कर या लाकर दी थी। ये हमारे सरकारी अस्पतालों के डॉक्टरों की सलाह पर नहीं दी गई। जब कोई माँ बाप खुद से दवा लेकर आते हैं तो विभाग की क्या जिम्मेदारी, ये हमारे दायरे से बाहर है। मंत्री ने आगे जोड़ा कि जांच चल रही है और जयपुर लौटते ही और गहन जांच करवाएंगे। हालांकि ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने कहा कि अभी मैं कुछ नहीं कहूंगा, विभाग की रिपोर्ट पर ही कार्रवाई होगी। रिपोर्ट मिलने के बाद आगे की बात कही जाएगी। मंत्री के इस बयान को लेकर विपक्ष का कहना है कि निःशुल्क दवा योजना के तहत वितरित सिरप पर प्रतिबंध के बावजूद ये बाजार में कैसे पहुंचा, इसकी कोई स्पष्टता नहीं है। RMSCL ने सिरप के बैचों पर रोक लगाई, लेकिन सरकारी केंद्रों पर स्टॉक की जांच में लापरवाही के आरोप लगे हैं। फिर भी मंत्री का बयान सुनकर अभिभावक आक्रोशित हैं। सीकर की एक प्रभावित मां ने कहा कि हम गरीब हैं, डॉक्टर ने ही सिरप दिया, अब हमारी क्या जिम्मेदारी कि हमारी मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा है। वहीं इस पूरे घटनाक्रम पर नागौर से सांसद हनुमान बेनीवाल ने सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया। बेनीवाल ने सोशल मीडिया और मीडिया ब्रीफिंग में मंत्री खींवसर पर सीधा हमला बोला। उन्होंने कहा कि अब तो मंत्री जी जाग जाओ, आपको पता ही नहीं कि आपके विभाग में हो क्या रहा है। मंत्री जी खुद को ये मालूम नहीं कि विभाग में क्या चल रहा है। बेनीवाल ने गुर्दे की चोरी के पुराने मामले का जिक्र करते हुए आरोप लगाया कि कुछ डॉक्टरों को निलंबित किया गया, लेकिन बाद में उन्हें वापस पोस्टिंग दी गई। अब ये कफ सिरप का मामला है। 6 महीने पहले जिस कंपनी को पूरी तरीके से प्रतिबंधित कर दिया गया था, वही कंपनी दूसरा लेबल चिपकाकर बाजार में बेच रही है। ये सब सरकारी संरक्षण के बिना संभव नहीं है। सांसद बेनीवाल ने मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और चिकित्सा मंत्री से अपील की कि ऐसे लोगों के खिलाफ FIR दर्ज करवाकर कड़ी कार्रवाई की जाए। उन्होंने तंज कसा कि हाँ, ठीक बात है कि आपके बड़े बड़े रोजगार हैं, इसलिए आप भूल जाते हैं। आप राजा हो तो राजा महाराजाओं को राजनीति नहीं करनी चाहिए, घर बैठना चाहिए। हाल ही में SI भर्ती पेपर लीक मामले में भी बेनीवाल ने मंत्रियों पर आरोप लगाए थे, जो अब इस विवाद से जुड़ गए। विपक्षी नेता अशोक गहलोत ने भी ट्वीट कर कहा कि सरकार की लापरवाही से मासूमों की जान गई है। जांच हो, लेकिन दोषियों को सजा भी जरूर मिले। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।